ऑटो ऑटो आगे चलो आगे क्या है इसकी मम्मी को बाद में मिलेगा, मिल जाएगा। ये लो नहीं, झुग्गी के बिना नहीं दूंगी। जिसकी झुग्गी होगी उसी को झुग्गी है तुम्हारी। चलो ऐसे नहीं बोलते। कट्टा ले जाएंगे क्या? कौन? ये लो, आओ लो। अब मेरी तेल खत्म होगी, तेल की बोतल में है? नहीं रखी गाड़ी में, ला दो और दो दीदी। अब पूरा कट्टा ले ये किससे झुकी है? ये लो। तुमने क्या करना? पीछे चलो। ये प्लास्टिक खा रही है, देख तो लो तुम, मुंह में प्लास्टिक डाला हुआ है। इधर लो, कितनी रह गई? कहाँ है तुम्हारी झुग्गी? ये रही। 2-3 परिवार है। 2-3 परिवार, एक ही परिवार के 2-3 लोग हैं ना? नहीं, वो अलग अलग रहते हैं। कौन कौन है? नहीं नहीं, छोटा बच्चा है तो कोई बात नहीं। 5 किलो चावल है, कम थोड़ा। मुझे मालूम है झूठ। भैया ये लो, आपकी फैमिली है यहाँ? आओ। ये धूप लगी है, हम तो कहीं बैठ। पानी बहुत कम हो गया। कहाँ बैठे हैं? धूप लग रही है ना, तो पानी में बैठे हैं ना। अकेले सामान यहाँ पर वो बैठे हैं। झुग्गी में जाओ। खत्म हो गया।